एक घना जंगल में एक बूढ़ी दादी एक विशाल एनाकोंडा के साथ एक गहरे कुएं के पास पहुंचती हैं। वो कुएं में उतरती हैं और एक छोटी चमकती बिलोगा व्हेल को देखती हैं, जिसे वो प्यार से घर ले आती हैं। वो उसे अपने घर के एक छोटे से स्विमिंग पूल में रखती हैं और उसे पालती हैं। उसका प्यार देखकर बेलुगा बड़ी हो जाती है और लोग उसे देखने आने लगते हैं। पर एक दिन कुछ लोग उसे पकड़कर एक ट्रक में डालकर शहर बेचने ले जाते हैं। तभी आई भयानक बाढ़ में बेलुगा ट्रक से कूदकर आजाद हो जाती है। इस कहानी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करा।